जय हिंद स्टूडेंट्स। कैसे हैं आप? आई होप ऑल आर वेल। सब बस मस्त स्वस्थ तंदुरुस्त। इट्स ओके। तो हम लोग ऑर्गेनिक में पढ़ रहे थे। आपने पढ़ा नॉमेनक्लेचर पढ़ा, आपने आइसोमेरिज्म पढ़ा, आपने स्ट्रक्चरल आइसोमेरिज्म पढ़ा, स्टीरियो आइसोमेरिज्म पढ़ा। आज हम शुरू करने वाले हैं इलेक्ट्रोफिलिक एरोमेटिक सब्स्टिट्यूशन। इलेक्ट्रोफिलिक का सब्स्टिट्यूशन होगा और एरोमेटिक कंपाउंड्स में होगा, तो उसको अपन बोलेंगे इलेक्ट्रोफिलिक एरोमेटिक सब्स्टिट्यूशन। बेंजीन रिंग में से H प्लस हटेगा, H प्लस हटने वाला इलेक्ट्रोफाइल एंड न्यू कमिंग इलेक्ट्रोफाइल इज E प्लस। अगर E प्लस आपके पास में हेलोजन है, हम बोलेंगे हेलोजिनेशन। NO2 है, नाइट्रेशन। लाइकवाइज सल्फोनेशन, लाइकवाइज फ्रिडल-क्राफ्ट एल्काइलेशन, फ्रिडल-क्राफ्ट एसाइलेशन। We will study all one by one. So I hope you are ready. So welcome all of you in PD tutorials. Come forward. Electrophilic aromatic substitution. Electrophilic aromatic substitution. बेंजीन रिंग है, उसके H प्लस का सब्स्टिट्यूशन होगा। बेंजीन रिंग के H प्लस का सब्स्टिट्यूशन होगा। कोई बात नहीं। दिस इज अ बेंजीन रिंग फॉर यू। H प्लस हटेगा और कोई दूसरा इलेक्ट्रोफाइल आएगा। आएगा यहां इलेक्ट्रोफाइल और हटेगा कौन? H प्लस। इसको बोला एरोमेटिक इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। अटैकिंग इलेक्ट्रोफाइल क्या क्या हो सकता है? अटैकिंग इलेक्ट्रोफाइल क्या क्या हो सकता है? ठीक बेटा। प्रोडक्ट क्या क्या हो सकता है? नेम ऑफ रिएक्शन क्या हो सकता है? अटैकिंग इलेक्ट्रोफाइल आपके पास में है X प्लस, X प्लस, तो बेंजीन रिंग पे जुड़ेगा, H हटेगा और X आएगा। दिस इज हेलोजिनेशन। दिस इज हेलोजिनेशन. It may be Cl plus, it may be Br plus, it may be I plus. ओके, आगे बढ़ जाए। अगला हम चल रहे हैं नाइट्रेशन। अटैकिंग इलेक्ट्रोफाइल इज NO2 प्लस। आपके पास बनेगा नाइट्रोबेंजीन and this is termed as nitration. क्या बोला तुमने इसको? नाइट्रेशन. अटैकिंग इलेक्ट्रोफाइल इज SO3। अपने पास बन जाएगा बेंजीन सल्फोनिक एसिड। दिस इज सल्फोनेशन। दिस इज सल्फोनेशन। ठीक जनाब, सल्फोनेशन। सिमिलरली इलेक्ट्रोफाइल इज R प्लस, तो बेंजीन वही एल्काइल ग्रुप या उसका रीअरेंज्ड मोर स्टेबल फॉर्म रिंग पर अटैक मारेगा। इसको बोलेगा फ्रिडल क्राफ्ट एल्काइलेशन।
क्राफ्ट एल्काइलेशन, इसको हम अलग से पढ़ेंगे। फिडल भी एक साइंटिस्ट है, क्राफ्ट भी एक साइंटिस्ट है। अगर हमने रिंग में क्या लगाया, आपने RCO प्लस का टैग किया, RCO जुड़ेगा, दैट इज फिडल क्राफ्ट एसाइलेशन। This is alkylation, that is acylation. We will study these points in detail. आप कॉपी कर सकते हैं। Yes, gentlemen, audio video is clear to you? Yes, you. Audio video clear? Yes, very fast. Halogenation of benzene. Halogenation of benzene. Halogenation of benzene. Benzene उस पे अटैक किया X2 का इन प्रेजेंस ऑफ लुइस एसिड, अपने पे बना हेलोबेंजीन। क्या बना? हेलोबेंजीन। उतारी साहब। फोकस ऑन द मैकेनिज्म ऑफ दिस प्रोसेस। मैकेनिज्म पे आइए। X2 Cl2 Br2 I2 कुछ भी हो सकता है। 3x2 प्लस Fe, 3x2 प्लस Fe, हम पे बन गया FeX3। कोई शक? बैलेंस नहीं हुआ? चल बाबू बैलेंस कर ले। अब बैलेंस हो गया, ठीक है। अब X2 पे फिर अटैक किया FeX3, दिस इज लुइस एसिड। X2 को ध्यान दीजिए, हम ऐसा भी लिख सकते हैं XX। FeX3 accepts X minus to give FeX4 minus, पीछे क्या बच गया? X plus। X plus. This is our attacking electrophile which attacks on the benzene ring. कॉपी करें। EP is electrophile। कई बार हम इसको कैपिटल E से भी रिप्रेजेंट कर दिया करते हैं। इलेक्ट्रोफाइल तैयार हो गया, आगे बढ़े। चलो, ये रहा बेंजीन रिंग। दिस इज H। किसका हमला होगा? X प्लस का हमला होगा। X प्लस का हमला होगा। वेलकम, पधारो महाराज देश, वेलकम। ये H है, यहां पे कौन आ चुका है? यहां पे X। गौर करें, इस बॉन्ड में दो इलेक्ट्रॉन, एक इलेक्ट्रॉन तो यहां आ गया, ये रहा। एक इलेक्ट्रॉन यहां पे आ गया, यहां का यहां। ये इलेक्ट्रॉन ज्यादा हो गया, कम हो गया? कम हो गया। यहां इलेक्ट्रॉन की कमी हो गया, तो यहां पर आ गया पॉजिटिव चार्ज। ये देख, दोबारा देख भाई, इस बॉन्ड में दो इलेक्ट्रॉन, ये बॉन्ड घूमकर यूं आ गया, तो यहां खाली हो गया ना।
चलो, अब ये जो जुगाड़ है, ये स्टेप कौन सा है? स्लो स्टेप। स्लो स्टेप को हम लोग बोल सकता है आरडीएस, रेट डिटरमाइनिंग स्टेप। स्लो स्टेप क्या बोल सकते हैं? आरडीएस, रेट डिटरमाइनिंग स्टेप। अब ये यहां से सिग्मा कॉम्प्लेक्स बनाएगा। देख बेटा, पाई सिग्मा पॉजिटिव, यहां पॉजिटिव आ गया, अगेन पाई सिग्मा पॉजिटिव, रेजोनेंस। इन तीनों स्टेप ए, बी और सी का रेजनेटिंग फॉर्म तो ऐसा लिख सकता है। कैसा लिख सकता है? इस पोजीशन से इस पोजीशन के बीच में बॉन्ड सिंगल और डबल के बीच में डोल रहा है, घूम रहा है। ठीक भाई, ये बॉन्ड यहां घूम रहा है। इसको बोल सकता है सिग्मा कॉम्प्लेक्स या वीलैंड कॉम्प्लेक्स। क्या बोलता है? सिग्मा कॉम्प्लेक्स या वीलैंड कॉम्प्लेक्स। इसका नाम है वीलैंड कॉम्प्लेक्स। और सिग्मा कॉम्प्लेक्स, कोई शक? आने वाला आ चुका है, आने वाला आ चुका है, अब समय है जाने वाले का। देख भाई, कहीं कुछ गलती लिख रहे क्या? हाँ देखो, चेक करो, ये एच है, एक्स है, एच एक्स, ये एच एक्स लिखो, एच एक्स। लिखने में कोई एरर मत करो। अब क्या होगा? ये बॉन्ड क्या होगा? कौन फ्री होगा? एच फ्री होगा। इसको मैं कलर चेंज कर देता हूं। ये बॉन्ड यहां से यहां आएगा, तो फ्री कौन हो जाएगा? एच। ये बन गया, ए भाई, व्हाट आर डूइंग मैन? एच प्लस। ये हो गया हेलो बेंजीन, ये हो गया हेलो बेंजीन। इट में बी सी एल, इट में बी बी आर, इट में बी आई। ठीक है, कॉपी कर। ये एच किससे रिएक्शन कर लेगा? एफ ई एक्स फोर माइनस से रिएक्शन कर लेगा, तो क्या देगा तेरे को? एफ ई एक्स थ्री कैटलिस्ट बैक एंड एच एक्स। दिस इज फ्रीडलक्राफ्ट। फ्रीडलक्राफ्ट कहां से आ गया? इलेक्ट्रोफिलिक हैलोजिनेशन आ गया रिएक्शन। फ्रीडलक्राफ्ट कहां से आ गया? यहां देखो, ये स्टेप था स्लो, ये स्टेप है फास्ट। तो जो सी एच बॉन्ड जो टूट रहा है, ये किस टूट रहा है? फास्ट स्टेप में टूट रहा है। तो जो हैलोजिनेशन रेट है C6H6 में, C6D6 में और C6D6 में सेम रहेगा, क्योंकि CH बॉन्ड या CD बॉन्ड या CT बॉन्ड स्लो स्टेप में नहीं टूट रहा है। रेट ऑफ हैलोजिनेशन
C6H6 is nearly equal to C6D6 is nearly equal to C6T6, क्योंकि CH बॉन्ड या CD बॉन्ड या CT बॉन्ड स्लो स्टेप में नहीं टूट रहा है, रेट ऑफ रिएक्शन डिपेंड करता है स्लो स्टेप में। ये लो भाई, ये रिएक्शन पूरा करने की कोशिश करते हैं हम लोग। Cl2 कॉमा AlCl3, ICl कॉमा AlCl3, कीजिए पूरा। Br2 कॉमा FeBr3, दिस इज Br2, या तो Br2 लिखो या Br सिंगल बॉन्ड Br। ICl कॉमा AlBr3, सावधानी, हटी दुर्घटना घटी। बेंजीन रिंग पर अटैक किसका मारना है? इलेक्ट्रोफाइल का। अटैक किसका मारना है? इलेक्ट्रोफाइल का। यहां देखो ध्यान से, AlCl3 किसको खींचेगा? Cl माइनस को खींचेगा और Cl प्लस ये रहा, तो रिंग पे आएगा Cl प्लस, तो क्या हुआ जनाब? क्लोरीनेशन। ICl में Cl इज मोर नेगेटिव, I इज पॉजिटिव, I प्लस बनेगा, दिस इज आयोडीनेशन। बहुत ध्यान से, ऑप्शन में आपके पास में क्लोरोबेंजीन भी आ सकता है, आयोडोबेंजीन भी आ सकता है। I प्लस बना है तो रिंग में I प्लस का अटैक होगा, आयोडोबेंजीन बनेगा। Br2 इसमें किसी का बन जाएगा, ये रहा Br प्लस, तो क्या बनेगा? ब्रोमिनेशन। क्या करें सर, ऐसे F2 नहीं टूटेगा, नहीं, फ्लोरोबेंजीन इस तरीका से नहीं बनेगा, बाल्ड-शीमैन रिएक्शन से बनेगा। ठीक है, अभी लिखवाएंगे आपको। ये बड़ा जोरदार है, इसमें ऑप्शन में आ सकता है आयोडोबेंजीन भी आ सकता है, क्लोरो भी आ सकता है, ब्रोमो भी आ सकता है, और ये भी बोल सकते हैं ऑल ऑफ दिस। ध्यान दीजिए, प्लस कौन सा बन रहा है? ICl में Cl नेगेटिव, I पॉजिटिव, I प्लस इज अटैकिंग इलेक्ट्रोफाइल व्हिच अटैक्स ऑन द बेंजीन रिंग, रिजल्ट्स वी ऑब्टेन आयोडोबेंजीन, दिस इज आयोडीनेशन। और शक, बेशक आगे बढ़ जा, कॉपी करें इसको। हरी अप, हरी अप। अब हम फ्लोरोबेंजीन बनाने चल पड़े हैं। बाल्ड-शीमैन रिएक्शन, फ्लोरोबेंजीन बनेगा, किस रिएक्शन से बनेगा? बाल्ड-शीमैन रिएक्शन से। दिस इज बेंजीन डाइएजोनियम क्लोराइड,
दिस इज बेंजीन, 2 नाइट्रोजन डाई एजा, पॉजिटिव चार्ज एजोनियम, Cl माइनस क्लोराइड, बेंजीन डाई एजोनियम क्लोराइड से हम लोग इनडायरेक्टली प्रिपेयर करेंगे फ्लोरोबेंजीन, सीधा बेंजीन से नहीं बनाएंगे। ठीक साहब, इसका रिएक्शन कराएंगे BF3HF वीक एसिड, ये बना देगा तेरे पास में HbF4 माइनस, क्या बनेगा HbF4 माइनस। यहां से हमारा गेम शुरू होगा। अब बनेगा N2BF4, ये प्लस और ये माइनस, Cl माइनस की जगह लग गया BF4 माइनस, कॉपी कर। ये स्टेबल होता है कहां पर, कमरे के टेम्परेचर पर, इसको गर्म कर दे भाई। क्या क्या बनेगा, एक बन गया फ्लोरोबेंजीन, एक बन गया N2, एक बन गया BF3। ओके, तो फ्लोरोबेंजीन इनडायरेक्टली बनाते हैं बाल-शीमा रिएक्शन से। कभी कभी रिएक्शन का ये हीट लिखा है बेटा हमने, दिस इज हीट, ओके दिस इज हीट, या तो आप ऐसे बना दो या HEAT हीट लिख दो, ठीक है, कॉपी करें। स्पेसिफिक रिएक्शन है फ्लोरिनेशन ऑफ बेंजीन, जैसे क्लोरिनेशन वैसे ही ब्रोमिनेशन। आयोडीनेशन ऑफ अल्केन में होता है रिवर्सिबल रिएक्शन, लाइकवाइज आयोडीनेशन ऑफ बेंजीन इज आल्सो रिवर्सिबल रिएक्शन। उससे बचने के लिए हम क्या करेंगे, अभी बात करते हैं। आयोडीनेशन ऑफ बेंजीन, आयोडीनेशन ऑफ बेंजीन, देख भाई C6H5I, सॉरी C6H5H प्लस I2, ठीक है, रिवर्सिबल रिएक्शन FeCl3 प्रेजेंस में C6H5I प्लस HI। ये साहब रिएक्शन रिवर्सिबल क्यों हो गया, दिस HI इज स्ट्रॉन्ग रिड्यूसिंग एजेंट, ये आयोडोबेंजीन को वापस रिड्यूस कर देगा। HI इज स्ट्रॉन्ग रिड्यूसिंग एजेंट, कॉमा, it reduces C6H5I to C6H6। इस समस्या को बचाने के लिए हम लोग क्या लेते हैं काम में, HNO3 या HiO3 या HGO। टू ओवरकम this problem we use HNO3 oblique HiO3 oblique HGO। अगर इसमें से कुछ ले लेंगे तो रिएक्शन वन वे चल पड़ेगा, रिवर्सिबल नहीं जाएगा। हाँ बच्चा, ऑडियो वीडियो क्लियर।
जल्दी लिखें। नेक्स्ट इज नाइट्रेशन ऑफ बेंजीन। नाइट्रेशन ऑफ बेंजीन, दिस इज बेंजीन, concentrate HNO3 plus concentrate H2SO4, we obtain nitrobenzene. We obtain nitrobenzene. This is nitration. अटैकिंग इलेक्ट्रोफाइल क्या है, अभी मैकेनिज्म पे बात करते हैं। उतारिए। मैकेनिज्म, हमको अटैकिंग इलेक्ट्रोफाइल तैयार करना है। HOSO3H सल्फ्यूरिक एसिड हो गया, HONO2 नाइट्रिक एसिड हो गया, ये भी कंसंट्रेट। हाँ जी, अब बड़ा जोरदार गेम होने वाला है भाई साहब। ये यहां एसिड की तरह बिहेव करेगा, H निकलेगा। ये यहां बेस की तरह बिहेव करेगा, OH निकलेगा। तो क्या बनेगा आपके पास में, HSO4 माइनस, इसने H दिया, इसने OH दिया, तो H2O and NO2 प्लस, दिस इज अटैकिंग इलेक्ट्रोफाइल। कौन है, NO2 प्लस। बहुत ध्यान से पूछता है कि यहां कंसंट्रेट सल्फ्यूरिक एसिड और कंसंट्रेट नाइट्रिक एसिड में कौन एसिड की तरह बिहेव कर रहा है, कौन बेस की तरह बिहेव कर रहा है। नाइट्रिक एसिड बिहेव लाइक हियर बेस एंड सल्फ्यूरिक एसिड एज एसिड। यस, यू आर राइट। कॉपी करें फुर्ती से। अब देखो कैसे होगा। NO2 हमारे पास में तैयार है, जाने वाला ये रहा H, जाने वाला H, और आने वाला कौन है, NO2 प्लस है साहब। ये हमारे पास में इलेक्ट्रोफाइल है। दिस इज RDS, दिस इज स्लो स्टेप, ये बॉन्ड आ गया यहां से यहां, ये पॉजिटिव आ जाएगा, इसका पूरा रेजोनेंस होके वीलैंड कॉम्प्लेक्स बन जाएगा, जैसे हमने पिछली बार किया था हैलोजिनेशन के लिए। कैसे होगा, यहां से यहां रेजोनेंस, अगेन रेजोनेंस, आने वाला आ चुका है, जाने वाले का भी नंबर आ गया। ये आपके पास में ए बी और सी से क्या बन गया, वीलैंड कॉम्प्लेक्स। क्या इसको हम ऐसा लिख सकते हैं, इतना इलाका में पॉजिटिव चार्ज घूम रहा है, नॉट इन कंप्लीट रिंग। अब कौन जाएगा, कौन जाएगा,
NO2 तो आए है, जाए कौन, ये फास्टली जाएगा, कौन, H+ जाएगा, ये बॉन्ड आ जाएगा यहां। ठीक है, कौन भागे, H+। फास्ट। यस, NO2+ इज नोन एज नाइट्रोनियम। क्या बोल सकते हैं इसको, नाइट्रोनियम लिख सकता है। कहां भाग गया, दिस इज नाइट्रोनियम। ठीक है, तो आपने यहां रेट ऑफ नाइट्रेशन क्या CH बॉन्ड के टूटने पर डिपेंड करेगा? नो सर, क्योंकि यहां स्लो स्टेप में टूट ही नहीं रहा। सो रेट ऑफ नाइट्रेशन जो C6H6 में है लगभग वही किसमें है, C6D6 में लगभग वही किसमें है, C6T6 में है। नाउ नाइट्रो NO2 कैसे कैसे बना, हाउ NO2+ फॉर्म्स, कैसे कैसे बना। एक तो हमने अभी बोला था वैसे बन गया था। फर्स्ट कैसे बना था, कंसंट्रेट HNO3 प्लस कंसंट्रेट H2SO4 से बना था। बना था, 10 मिनट पहले बना था। बना था कि नहीं बना था, यस बना था। दूसरा N2O5 को गर्म कर दो भाई, स्ट्रांगली हीट, ये बन गया आपके पास में NO2+। गुड। हाँ एक दूसरा है वो तो माइनस बन जाएगा। यस, और सोचो, CH3CONO2 इसको भी स्ट्रांगली हीट करेंगे तो आपके पास बन जाएगा नाइट्रो। तो आपने ये 3 तरीका से नाइट्रोनियम बना लिया, अटैकिंग इलेक्ट्रोफाइल बना लिया, ये बेंजीन रिंग पर अटैक मारेगा। कॉपी करें, पढ़ा हेलोजिनेशन, हमने पढ़ा नाइट्रेशन, अब हम पढ़ने वाले हैं सल्फोनेशन ऑफ बेंजीन। Now the turn of sulfonation of benzene. सल्फोनेशन ऑफ बेंजीन। आज हम बेंजीन का सल्फोनेशन पढ़ने जा रहे हैं। क्या रिएक्शन, बेंजीन किससे रिएक्शन, कंसंट्रेट सल्फ्यूरिक एसिड से रिएक्शन, बेंजीन सल्फोनिक एसिड बन गया C6H5SO3H। ठीक है सर, ये कैसे हुआ, मैकेनिज्म क्या है,
इलेक्ट्रोफाइल क्या है, रुको जरा, मैग्नीशियम H2SO4 प्लस H2SO4 ये कंसंट्रेट है, 2 मोल लिया आपने, HSO4 माइनस प्लस SO3 प्लस H2O, दिस इज अटैकिंग इलेक्ट्रोफाइल। SO3 प्लस भी नहीं है, SO3 माइनस भी नहीं है, ओनली SO3 इज अटैकिंग इलेक्ट्रोफाइल। Yes, it is electron deficient species due to formation of coordinate bond. Sulfur is little bit electron deficient. बनाइए, ये अटैकिंग इलेक्ट्रोफाइल अटैक करेगा, अभी कराएंगे इसको, रुक जाओ, पहले रिएक्शन लिखो। आपसे सब चीज पूछेगा, रेट ऑफ रिएक्शन पूछेगा, अटैकिंग इलेक्ट्रोफाइल पूछेगा, मैकेनिज्म पे भी स्टेप पूछ सकता है। So each and every point you must know clearly. Okay? हाँ जी, ये रहा बेंजीन रिंग आपके लिए, किसका अटैक हुआ, SO3 का अटैक हुआ। क्या चीज है ये, EP, इस पे पॉजिटिव नहीं लगाएगा, Cl प्लस Br प्लस I प्लस NO2 प्लस है, SO3 पे प्लस नहीं है। ठीक बेटा, इसने हमला बोल दिया, बोल दिया हमला, आप भी हमला बोल दो। ये रहा साहब SO3 माइनस, इलेक्ट्रॉन ले गया ये SO3 माइनस। नहीं, सिंपल SO3 भी लिख सकते हो आप, प्लस लगा दो तो, सिंपल SO3 लिख दो, कोई दिक्कत नहीं है, हमें कोई दिक्कत नहीं है, आपको दिक्कत नहीं है, हमें भी दिक्कत। इधर कौन बैठा है, H बैठा है, ये सेम टू सेम वीलेंट कॉम्प्लेक्स बनाएगा, बनाएगा नहीं बनाएगा, ये प्रोसेस है रिवर्सिबल, ये प्रोसेस है रिवर्सिबल। ओके, वेरी इंपॉर्टेंट। अब हमला कौन बोला, HSO4 माइनस वहां बना, देख बेटा, यहां बना था तेरे पास में HSO4 माइनस, यहां बना है SO3, यहां बना H2O, सभी अपना अपना रोल प्ले करेंगे। SO3 कर चुका है, अब नंबर आएगा HSO4 माइनस, किसका आएगा, HSO4 माइनस, ये प्रोटॉन को एक्सेप्ट करने वाला है, ये प्रोटॉन को एक्सेप्ट करने वाला है, आजा भैया, ये एक्सेप्ट करेगा तो तेरे पास में क्या बन गया, H2SO4, बना कि नहीं बना, बन गया, बन गया, स्लो है, रेट डिटरमाइनिंग है, ये स्लो भी है, स्लो है तो क्या है, RDS, RDS फिर रेट डिटरमाइनिंग स्टेप, स्लो स्टेप से ही निकालते हैं हम लोग, ठीक है। और ये बन गया C6H5SO3 माइनस, अब तैयार है, अब बन गया माइनस, लिख सकते हैं। तो इसका मतलब CH बॉन्ड टूटने पर रिएक्शन का स्टेप डिपेंड कर रहा है, और दूसरा पॉइंट क्या है, ये रिवर्सिबल चल रहा है यहां से यहां तक, क्योंकि यहां से यहां एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन और यहां से यहां एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन दोनों वैल्यू बराबर आ रही है, ठीक है।
वो अभी ग्राफ से बता देंगे आप। अब इसका किसका अटैक है, देख भाई, पहला अटैक किया था SO3 का, फिर अटैक किया आपने किसका, HSO4- का, ठीक बेटा। अब किसका नंबर आ गया, H3O+ का, किसका आ गया सर, वहां पीछे H3O+ नहीं लिखा आपने, रुको जरा, ये नेगेटिव है तो ये पॉजिटिव आएगा, सही है, इसको करेक्शन कर लो। दिस इज H3O+ एसिड, यू राइट। इससे क्या हटेगा ना, वो H3O+ बनेगा। तो पहला अटैक किया SO3 का, दूसरा अटैक HSO4 का, तीसरा अटैक कर लो आप H3O+ का। ये अब हमारे पास अटैक किसने किया, H3O+, ये एक H इस पे चला जाएगा, तो क्या बन गया भाई तेरे पास में, बेंजीन सल्फोनिक एसिड। हाँ ये भी रिवर्सिबल चल रहा है, तो सल्फोनेशन ऑफ बेंजीन सारा रिवर्सिबल चल रहा है भाई, कॉपी कर लो। ये ऐसे होगा, एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन बैरियर में क्या आएगा, यू, ये इंटरमीडिएट बनेगा, ये बैकवर्ड के लिए ये एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन यहां से, और यहां से फॉरवर्ड के लिए एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन वैल्यू दोनों में बराबर आ रही है। ये रिएक्टेंट है, ये प्रोडक्ट है, ये इंटरमीडिएट है, ये TS1, ये TS2। TS1 या TS2 दोनों तरफ बनने के लिए EACT बरोबर आ रहा है, सो इट इज रिवर्सिबल, थर्मोडायनेमिकली प्रूव्ड। हाँ, ओवरऑल रिएक्शन इज एक्सोथर्मिक, यस। अच्छा सॉरी सॉरी, ओवरऑल एक्सोथर्मिक होता है, एनर्जी लेवल तो नीचे आएगा ना, सॉरी, ये सिर्फ आपकी क्यूरियोसिटी के लिए, थर्मोडायनेमिक्स के लिए, आपके सिलेबस में नहीं पूछता लेकिन आना चाहिए, व्हाई इट इज रिवर्सिबल। ओके, करें कॉपी। दिस इज पोटेंशियल एनर्जी, दिस इज एनर्जी, एक्स एक्सिस प्रोग्रेस ऑफ रिएक्शन। हम लोग वहां पढ़ चुके हैं थर्मो में, काइनेटिक्स में भी बताया था मैंने आपको। तो यहां पे CH बॉन्ड टूट रहा है स्लो स्टेप में, तो CH जल्दी टूटेगा, CD CH, तो यहां पे क्या आएगा, रेट ऑफ सल्फोनेशन, C6H6 बॉन्ड जल्दी टूटेगा, C6D6 और धीरे, C6T6 और धीरे, ठीक है, कॉपी कर सकते हैं। हाँ बेटा, तो आज अपन ने पढ़ा हेलोजिनेशन, पढ़ा नाइट्रेशन, पढ़ा। हेलोजिनेशन और नाइट्रेशन में C6H6, C6D6 और C6T6 तीनों की रेट बरोबर होती है, लेकिन सल्फोनेशन में क्या होगा, C6H6 की रेट फास्ट होगी, CD बॉन्ड मुश्किल से टूटेगा, CT बॉन्ड और मुश्किल से टूटेगा। ओके, इट्स ओके, बाय, अपन मिलेंगे अगली क्लास में, टिल देन इट्स ओके, बाय।